तो हेलो भाई लोग, आज हम लोग के गेम में आ चुके और एक नया इवेंट। आज का ये वीडियो टू नाइट अपडेट के ऊपर है। मैं हम लोग के इंडिया में कल आने वाला है, तो आज ही मैं एडवांस बता देता है क्या आने वाला है। आप देख ही सकते हो, एक नया फेडेट व्हील आ चुका है हम लोग के इंडिया में, सॉरी इंडिया में कल आएगा। आप देखिए भाई, लेजेंडरी है वो भाई। ओह, भाई क्या ही ओपी है यार, लेजेंडरी है भाई। इन दोनों को काट के देखते हैं क्या मिलता है। अगर देखते फ्री स्पिन है क्या नहीं, मैं चेक करता हूँ। ओ भाई, फ्री स्पिन भी दिया गया है भाई। डेजर्ट ईगल का भी स्किन है भाई, सिंगल डैमेज। ओ माय गॉड, पक्का तो मेरे को पता ही है, अपना भाउचर ही मिलने वाला है। पहले 2-3 बार क्लिक कर लेता हूँ। फ्री स्पिन, चलो चलो चलो, क्या मिलेगा। हमको पता था ये फ्री फायर वाला, ये कभी नहीं देने वाला है हम लोग को फ्री का आइटम। भाई और तो कुछ नया दिख नहीं रहा है मेरे को भाई। ये भी 2 दिन बाकी है भाई, मेरे को भी निकालना है इस बार अगला इनक्यूबेटर टॉप। चलो देखते हैं और क्या है। ये क्या इवेंट है भाई, ये गेम मोड अनेबल ना हो, शायद कोई नया गेम मोड आने वाला है। मिस मेरे नेटवर्क एरर के कारण कुछ दिख नहीं रहा है। तो भाई लोग, आप देख ही लिए होंगे आपको नया उठ पिकर के स्किन। तो कल हम लोग के इंडिया सर्वर में आने वाला है। और भाई लोग, जो चैनल में हम लोग के चैनल में नए हो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, लाइक कर दो, शेयर कर दो। और इसी के साथ मिलते हैं अगले नए वीडियो में। थैंक यू, टेक केयर।